भाजप आणि काँग्रेस हे मुस्लिम समाजाचे दुश्मन असून आरक्षणासाठी आरपारच्या लढाईसाठी आपण सज्ज असल्याचं मुस्लिम समाजाला दहा टक्के आरक्षण मिळावं या मागणीसाठी ऑल इंडिया मजलीचे इत्तेहादुल मुस्लिमीन पक्षाच्या वतीनं चार हुतात्मा पुतळा येथून जिल्हाधिकारी कार्यालयावर मुखमोर्चा काढण्यात आला होता या मुकमोर्चा आगमन जिल्हाधिकारी कार्यालय इथं होताच मुकमोर्चा रुपांतर जाहीर सभेत झालं मोर्चात हिरवे आणि निळे झेंडे तसंच मागण्यांचे फलक घेऊन मुस्लिम समाज बांधव सहभागी झाले होते यावेळी बोलताना एमआयएम पक्षाचे शहर अध्यक्ष नगरसेवक तौफिक शेख यांनी भीक नाही तर आमचा हक्क मागत असल्याचं सांगताना स्वातंत्र्य लढ्यात मुस्लिमांनीही बलिदान दिल्याचं सांगितलं हमारी पूरी जो मेहनत की पदाधिकारी नगरसेवक जो सभी जो मेहनत आहे कलेक्टर हमारे निवेदन स्वीकारा और हमारे बात को गौर से सुना और हम ये उम्मीद करते हैं हमारे निवेदन को माननीय मुख्यमंत्री राज्यपाल पंतप्रधान राष्ट्रपति इनके पास भेजे वो और भेजकर कर जो मांगना है वो समझे सुने और मान्य करने की कोशिश करें और इन श्ला सोलापुर शहर जिले की आवाम को ये हमारा वादा है अगर ये हमारे मांगने अगर मान्य नहीं हुए तो इनशाला स्टेप बाय स्टेप आज मुख्य मोर्चा निकला है कल और बड़े बड़े मोर्चे निकलेंगे त्यूर आंदोलन होगा रास्ता रोका होगा और जब तक एम एम पार्टी सोलापुर शहर जिले के अंदर है मुस्लिम कौम के लिए बहुजन वंचितों के लिए दलितों के लिए बिछड़े हुए समाज के लिए हम लड़ते रहेंगे ये हमारा वादा है और ये मैसेज पूरे शहर जिले तक जाए और आवाम जो है हमारी पब्लिक शाने हो जागरूक हो सब एक हो जाए इसके बाद जो भी मूर्छे रहेंगे सब एक दिल से एक होकर हमारा साथ दे और इनशाला मरते दम तक एम पार्टी की पूरी टीम हमारी काम करते रहेंगी मुस्लिम समाजाचे भाजप आणि काँग्रेस दोन दुश्मन आहेत भाजप समोरून तर काँग्रेस पाठीमागून हल्ला करत मुस्लिम समाजाला दहा टक्के आरक्षण मिळावं यासाठी आर पारच्या लढाईसाठी सज्ज असल्याचं तौपिक शेख म्हणाले शुरूरों को बताया कि अगले हम जो काम कुछ कहना हुआ करते हैं उसी क्या तो वो चौदह को सौरत के जाने का सिर्फ काम सिर्फ आहान हुआ कि मुस्लिम समाज को आरक्षण दिया गया पार्टी थ्रो और वो जब आगे होते हो गए तो बाद में क्या उसका आवाज आया बाद में क्या आया हाईकोर्ट में गया और हाईकोर्ट में वो डिशी हुआ कि मुस्लिम समाज जो है उनका बच्चों का जो शिक्षण का बच्चा है वहां पर पांच रुपया आशीन दिया गया लेकिन उसकी भी हमें बढ़िया नहीं है और हमको तो हमारा नाम पार्टी का सभी जिम्मेदारों का हमारे पहले लोगों में मानूम होंगे कि हमें अभी पांच रुपये आशीन नहीं चाहे अगर लोग अभी आरक्षण चाहे तो अत्या तक को चलो और उससे हम लोग करोगे और जब तक आरक्षण हमें नहीं निका हम उसके या आंदोलनात वंचित बहुजन आघाडीच्या नेत्यांनी सहभाग नोंदवला होता यावेळी इतर नेत्यांनीही भाषण करताना मुस्लिमांना आरक्षणाची गरज असल्याचं म्हटलं असं लागत आहे मेरे साथ छोड़ो ऐरान का में काम करना है ऐरान में सिर्फ मुसलमान का काम करना है आरक्षण के लिए काम करना है इसे मैं सब छोड़ के इनके साथ ऐमान के साथ मुसलमान आपके साथ आओ रहा इन सला मतदक ये आरक्षण के ये हम मतदेक आपके साथ रहेंगे चांगल वो मोदी ये चांगली वो है माध्यम से की समाज हा करायला पाहिजे आणि समाजाला महत्वाचा मिळेल हे प्रत्येकाने आपले पहिले प्रयत्न करणे गरजेचं आहे भीमा हेच काम करते आणि करणे हा आमचा काम आहे न्याय म्हणून काम आहे शेवटच्या श्वासापर्यंत आम्ही हे करू आणि आहे की समाजातल्या प्रत्येक बांधव हा पद्धतीने काम करावं आज हम हैं चौदह चके हमारे यहां पर चौदह से पंद्रह टके तो हमें दस सके हमारा हक हमें मिलना चाहिए तुमसे तो कोई भीख नहीं मालना है हम तुम तो मेरे भाइयों मैं मोटा वाला गुजरा इस करता हूं कि जितना खामो ही इतार करेंगे पुत्र हमारा पैदा होने वाला है ठीक है कोई गड़बड़ नहीं चाहिए शांति और अमन के साथ हमारा पैदा भी है कि इस्लाम ने सिखाया है हमें शांति और अमन का पैगाम देना उसी शांति के शांति के तरीके से हम हमारा नारा चालू रखेंगे ठीक नहीं चाहिए हमको हमारा अधिकार चाहिए और हमको आने वाले चंद दिनों में हमको मुस्लिम आरक्षण मिलना चाहिए वो भी दस परसेंट नौकरियों में हो वो शैक्षणिक में हो वो पुलिस भर्ती हो हर चीज में हमको आरक्षण मिलना चाहिए सिटी में हमारे पूरे महाराष्ट्र में देखो एक भी हमारा डॉक्टर नहीं है बड़ा इंजीनियर नहीं है तो नहीं है या तो कोई नहीं है, ऐसा क्यों हमारे होता महाराष्ट्र तो के मुख्यमंत्री या आंदोलन नसीम खलीफा शफी हुंडेकरी शेख शमी उह अमित कुमार अजनालकर नगर सेवक रियाज खरादी अजहर हुंडेकरी वाहिदा बानो शेख नूतन गायकवाड़ गाजी जहागीरदार अर्जुन सलकर फारुख शेख श्रीशैल गायकवाड यांच्यासह मुस्लिम बांधव मोठ्या संख्येनं सहभागी झाले होते